पूर्वाला आ जाओ कोई पास तो अरे 5-6 आदमी आएगा लग रहा है। कैसे कैसे मालूम? किधर अंडा ले लो मैं ले रहा हूँ। ये देख पीछे भी इंजन लगा हुआ है। चैनल नाम क्या है भाई? आमकां मिटिंग ट्रेनिंग दिता सांगलें आमकां थंयची आनी तेंचे गोट किंवा तेंचे कशें 247 रुपया फॉरेस्टाचे ते 100 रुपया
ट्रैक वाइट वाइट, हाँ उधर से भी ट्रेन जाएगी, दिखेगी देखो। डबल चल आजा। डर डर के चल रहा है तू। ओके बरा पडला.
रोहित आ रहा है। तो आज बेटे का रखते हैं ट्रेन में। कल बैठ गया। तो इंजन वाला भी चल रहा है क्या? वो जनवरी में।